और इस वक्त की बड़ी खबर हल्द्वानी से। हल्द्वानी मामले पर उत्तराखंड सरकार को नोटिस दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे को भी जारी किया है नोटिस। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगा दी है। हाई कोर्ट के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगाया। अब अगली सुनवाई 7 फरवरी को होगी। इस वक्त की बड़ी खबर, यानी कि अभी हल्द्वानी में बुलडोजर नहीं चलेगा। फिलहाल 1 महीने का वक्त इन लोगों को, तकरीबन 50,000 लोगों को मिल गया है और 5,000 परिवार वालों को फिलहाल राहत मिलती नजर आ रही है। ये बड़ी खबर हल्द्वानी के लिए। वीके न्यूज, राष्ट्र के नाम।